दुनिया का सबसे आलसी जानवर है। ये दिन में 20 से 22 घंटे सिर्फ सोता रहता है और उठने के बाद पेड़ों की कुछ पत्तियां खाकर वापस सो जाता है। इसका नाम है स्लॉथ, जो महीने में केवल 1 से 2 बार ही जमीन पर आता है। ये इतना सुस्त है कि साल में केवल 40 मीटर ही जमीन पर चलता है। कई बार बीच रास्ते में अगर स्लॉथ कहीं दिख जाए तो लोग खुद इसे सड़क पार करवाते हैं। ये इतना आलसी है कि कई बार भूख की वजह से